हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मेडिसिन इन्फो टाइम में आपका स्वागत है। दोस्तों, सर्दी शुरू होने वाली है और खांसी जैसी समस्या हम में से कोई ना कोई ज़रूर फेस करता है। थोड़ी बहुत खांसी होना तो हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट है, ये नॉर्मल बात है। लेकिन जब खांसी बहुत ही ज़्यादा परेशान करती है, हम कहीं जा नहीं सकते, किसी के साथ बात नहीं कर सकते, काम करने में परेशानी, ऐसे में हमें बिना मेडिसिन के आराम नहीं लगता। तो आज हम आपको बताएंगे ये सिरप किस टाइप की खांसी में बहुत जल्दी आराम दिलाता है और कितना लेना चाहिए, बच्चों को दे सकते हैं या नहीं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बराबर में जो घंटी है उसको भी दबाएं, ताकि आगे भी आपको ऐसी ही दवाइयों से जुड़ी जानकारी मिल सके और आपकी नॉलेज बढ़ सके। बात करते हैं ग्रीन लिंटस BM सिरप के बारे में। दोस्तों, ये फ्रैंको कंपनी का बनाया हुआ एक वेट कफ सिरप है। ग्रीन लिंटस के नाम से और भी आते हैं, लेकिन उनके अलग अलग काम हैं। हम बात कर रहे हैं ग्रीन लिंटस BM के बारे में। जानते हैं इसकी कीमत। इसकी कीमत जो है वो 106 रुपये 100 ml की कांच की बोतल में आपको कहीं भी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाएगी। इस सिरप को वेट कफ में अगर हम लेते हैं तो बहुत ही अच्छा फ़ायदा देखने को मिलता है, क्योंकि दोस्तों खांसी दो प्रकार की होती है। बलगम वाली खांसी, जिसे हम वेट कफ भी बोलते हैं, और सूखी खांसी, जिसे हम ड्राई कफ बोलते हैं। लेकिन हम बात कर रहे हैं वेट कफ के बारे में। छाती में बलगम जमे रहने से हमें सांस फूलना, छाती में दर्द, सांस लेने में मुश्किल सी आती है। ये छाती में जमे बलगम को पतला करके उसे बाहर निकालने में मदद करती है और उसका प्रोडक्शन बंद करती है, जो हमारी खांसी की वजह बन रहा होता है, जिससे हमें धीरे धीरे आराम मिलना स्टार्ट हो जाता है। इसमें कंपोजिशन जो है वो टर्बोटालिन 2.5 मिलीग्राम और ब्रोमैक्सिन 8 मिलीग्राम 5 ml की डोज में। ये दोनों ही हमारे वेट कफ जैसी समस्या को ठीक करने में मदद करती है, जिससे हमें पहले से काफ़ी बेहतर महसूस होता है। बात करते हैं इसको लेते कैसे हैं। आप इसे हल्के गर्म पानी के साथ दिन में 3 बार 5 ml ले सकते हैं। बात करते हैं कि बच्चों को दे सकते हैं या नहीं। 10 साल से छोटे बच्चों को आप इसे ना दें। बच्चों के लिए इसी नाम से छोटा भी आता है, आप वो दे सकते हैं। देने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। बात करते हैं इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। वैसे तो दोस्तों इसके ज़्यादा सीरियस साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते, बस थोड़ा सर में दर्द हो सकता है, थोड़ा सा चक्कर, उल्टी का मन, ये देखने को मिल सकता है। ये सब कुछ इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं, और आप इसको ड्राइव करने से पहले बिल्कुल ना लें। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिट रहे, अपना ध्यान रखें। धन्यवाद।